Hello, hi everyone. Today we are going to discuss about the PYQ from the year of 2019. Okay, the question was brief account of in vitro fertilization technique used for the mammals. Okay, this was the PYQ from the year of 2019. In this video, we are going to discuss about the IVF procedure and in which couple this technique is required. Okay, so the first is which couples adopt for this technique, those who having infertility issues. Okay, when you say that couple is infertile, when they are unable to conceive a child and they have a sexual intercourse for the 2 years without using any kind of precautions, okay, and still they are unable to conceive a baby, then we say that they might be have some fertility issues. Okay, so when what is the infertility? Inability to conceive or produce children even after 2 years of unprotected sexual cohabitation, means they are using nothing, they are not using any kind of barrier method, still they are not able to conceive a baby. Okay, infertility have two types. We have two type of infertility. One is your primary infertility. Okay, the one we have primary infertility, and the second we have secondary infertility. Okay, secondary infertility. Now what is the difference between in primary infertility and in secondary infertility? Primary infertility means conception has not occurred even once. Okay, means conception has not occurred even once, conception hua hi nahi hai. In secondary infertility, might be couple having 2 or more children and there is a history of undoubted miscarriage, but they are facing problem in conceiving second or third baby. Okay, हो सकता है उन्हें ऑलरेडी बच्चे हों, एक या दो बच्चा हो, बट अब वो दोबारा से प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, तो दे आर नॉट एबल टू कंसीव अ बेबी. सो दिस इज नोन एज दी सेकेंडरी इनफर्टिलिटी. प्राइमरी इनफर्टिलिटी मीन्स कंसेप्शन हैज नॉट बीन अकर्ड इवन वंस इन अ लाइफ टाइम, बट इन सेकेंडरी इनफर्टिलिटी कंसेप्शन हैज अकर्ड, माइट बी दे हैव वन और मोर चिल्ड्रन और देयर इज अ हिस्ट्री ऑफ अनडाउटेड मिसकैरेज, बट नाउ दे आर facing problem in conceiving a second baby. Okay, so this is known as the secondary infertility. Next, what are the reasons of male infertility and what are the reasons of female infertility? Okay, see, in our society, if couples are not able to conceive, might be there is some problem in males. Okay, this is not compulsory, always problem lies in a females, might be there is a problem in males. Okay, or might be there is a possibility problems in females too. Okay, so according to some data, we have some data. In this data we analyzes of infertility and 33 problems found in both males and the females. 1% we have unknown cases in which we are unable to found out what are the reason behind not conceiving of a baby. Okay, so 33% problems found in males, 33% problems found in female, 33% problems found in both male and females, and 1% we have unknown cases, and these are the rarest cases. Okay, rarest cases these are. Okay, next we are going to discuss about the reasons of the infertility in males. One term we have which is your sterility.
इनफर्टिलिटी एंड स्टरिलिटी इज नॉट अ सेम टर्मिनोलॉजी. इनफर्टिलिटी मीन्स कपल्स आर फर्टाइल बट दे आर लेस फर्टाइल, ओके, दैट्स वाई दे हैव प्रॉब्लम इन कंसीविंग. बट इन स्टरिलिटी दे आर नॉट एबल टू कंसीव इट, ओके, बिकॉज दे आर कंप्लीटली स्टराइल, ओके, उनमें फर्टिलिटी का कोई स्कोप ही नहीं है. नेक्स्ट, मेल इनफर्टिलिटी, द फर्स्ट मेडिकल कंडीशन इज क्रिप्टोर्किडिज्म. ओके, वॉट इज क्रिप्टोर्किडिज्म? क्रिप्टोर्किडिज्म इज अ कंडीशन वॉट हैपन्स वेन अ मेल बेबी वर इन द एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट ऑफ हर मदर वोम, सो देयर टेस्टीज वर प्रेजेंट इंट्रा एब्डोमिनली. यू नो दैट कि मेल टेस्टीज आर प्रेजेंट एक्स्ट्रा एब्डोमिनली फॉर द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस. ओके, मेल टेस्टीज आर प्रेजेंट इन अ सैक लाइक स्ट्रक्चर विच इज स्क्रॉटम. व्हाई दे आर प्रेजेंट एक्स्ट्रा एब्डोमिनली? बिकॉज फॉर द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस एंड इट रिक्वायर्स लेस टेम्परेचर एज कंपेरिजन टू द बॉडी टेम्परेचर. ओके, बट वेन अ मेल बेबी बॉय वर इन द एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट ऑफ हर मदर वोम्स, their testes were present intra-abdominally. Okay, during 7 to 8 months of pregnancy, testes migrate to scrotum. Okay, testes migrate to the scrotum. But in cryptorchidism condition, what happened? Testes are unable to migrate into the scrotum and they were present intra-abdominally only. Okay, when this such condition happens in a baby boy, so they are unable to produce the sperm. Why? Because male cannot, the process of spermatogenesis cannot be start in the high temperature. Okay, it requires less temperature. So they suffer from the condition of azoospermia. Azoospermia means low sperm count. Okay. Now cryptorchidism is of two type, unilateral cryptorchidism and the bilateral cryptorchidism. In unilateral cryptorchidism, one testis is present in the scrotum, another is absent. But in bilateral cryptorchidism, both testes are absent in the scrotum. Okay. जब बच्चा अपनी माँ के गर्भाशय में होता है तो टेस्टिस इंट्राएब्डोमिनली प्रेजेंट होती है, बट 7 to 8 months ऑफ प्रेगनेंसी वो क्या होते हैं? टेस्टिस माइग्रेट इनटू द स्क्रॉटम. ओके, सो बाहर प्रेजेंट है बिकॉज फॉर द प्रोसेस ऑफ स्पर्मेटोजेनेसिस इट रिक्वायर्स लेस टेम्परेचर. बट इन क्रिप्टोर्किडिज्म कंडीशन टेस्टिस आर प्रेजेंट इंट्रा एब्डोमिनली बिकॉज वो माइग्रेट नहीं कर पाती. अब वो इंट्रा एब्डोमिनली प्रेजेंट है, हाई टेम्परेचर में स्पर्म्स जो जर्मिनल एपिथीलियम सेल्स होंगे वो क्या होंगे? मर जाएंगे, जिससे दे आर अनेबल टू प्रोड्यूस दी स्पर्म. ओके, एंड दिस कंडीशन इज नोन एज दी एजोस्पर्मिया, लो स्पर्म काउंट. सो नाउ वॉट इज क्रिप्टोर्किडिज्म? कंडीशन इन विच टेस्टिस आर अनेबल टू डिसेंड इन स्क्रॉटल सैक सो दैट स्पर्म आर नॉट प्रोड्यूस. ओके, क्रिप्टोर्किडिज्म इज ऑफ योर टू टाइप, यूनिलेटरल एंड दी बाईलेटरल. यूनिलेटरल मीन्स one test is present in scrotum, another is absent. In bilateral condition, both are absent in the scrotum. Okay, this is the scrotum in which testes are present. Okay, the next condition we have ED. ED is known as the erectile dysfunction. See, for the successful sexual intercourse, the erection in penis is required. Okay, for the successful sexual intercourse, the erection in penis will be required so that male partner will transfer their gametes into the female reproductive tract. But in erectile dysfunction condition, they have a penis situation like flaccid like. Okay, there is inability of a erection in penis. See what happened during the time of erection, the blood comes into the penile vessels which creates a hydraulic pressure and which result is erection in penis. Okay, but sometimes in male one they are unable to achieve this erectile conditions and this facing situations of flaccid penis, which is not a successful act for the sexual intercourse. Okay, so inability of a male to achieve or maintain successful erection of penis so that sexual intercourse is not possible. There are several reasons for the ED. बहुत सारे reason हो सकते हैं. Might be psychological factors, patient is in
stress or something, okay, and might be patient on the hypertensive drug, or they are taking any kind of antipsychotic drugs, or because these drugs also suppress the ED, they also suppress the erection, okay, and also might be person have some injury in their spinal cord, there is a problem in damaging of neurons, that's why they are unable to achieve this erection of penis situation, okay, and might be they have some bad habits of like smoking and the drinking, because of the drinking, okay, the testis size got shrink, and also erection is not properly achieved by the person, okay. Next, hormonal disturbance. Might be they have a hormonal disturbance, because of that they are unable to conceive, okay. Hormonal disturbance means they do not have a proper secretion of gonadotropins, okay. They don't have a proper secretion of the gonadotropin hormones like LH and FSH. You know that they are responsible for the process of spermatogenesis. Might be they have a improper secretion of the prolactin hormone. Yes, prolactin hormone is also secrete in the male one, okay. We believe like that ki prolactin sirf female mein release hota hai, aisa nahi hai, prolactin males mein bhi release hota hai, but in a very less amount. Prolactin hormone in male is responsible for the process of spermatogenesis, as well as it is also responsible for the erection process, okay, and might be there is a improper release of the thyroid hormone, okay, improper release of the testosterone hormone. हॉर्मोन्स का इम्बैलेंस हो सकता है, इस वजह से भी पर्सन इनफर्टिलिटी की सिचुएशन को फेस कर सकता है, ओके, या हो सकता है पेशेंट एंटी हाइपरटेंसिव ड्रग्स ले रहा हो, एंटी साइकोटिक ड्रग्स ले रहा हो, जिसकी वजह से भी ईडी सिचुएशन फेस करता है पेशेंट, एंड अगर वो बहुत एक्सेस अमाउंट में ड्रिंकिंग एंड स्मोकिंग करता है, सो ऑन दस केसेस टेस्टिस साइज गॉट श्रिंक एंड देयर इज इम्प्रॉपर सिक्रीशन ऑफ द स्पर्मेटोजेनेसिस, ओके, एंड हो सकता है कुछ क्लिनिकल किन कंडीशन in which their vas deferens or vas deferens got blocked, okay, वो blocked हो गई हो जिनकी वजह से proper secretion नहीं हो रहा है sperms का, okay, so these are the several situations in the males. Next, and also there are different medical condition in the males for the infertility, and the name of this medical condition is like oligospermia, azoospermia, oligospermia, azoospermia, okay, and teratozoospermia, and asthenozoospermia. Oligospermia, oligo word we are using for the few. Oligospermia means few sperm count, okay? Few sperm count, na ki barabar sperm count hai, okay? Azoospermia means very low sperm count. And azoospermia condition seen in which cases? The in which male suffers from the cryptorchidism like condition, okay? Low sperm count, okay? Low sperm count. Teratozoospermia means when the morphology of a sperm is incorrect, okay, when the morphology of a sperm is incorrect, morphology is incorrect. Next we have asthenozoospermia. Asthenozoospermia is a condition in which there is no proper movement in male sperm. You know that male sperm have a motility. Male sperm show locomotion. Which type of locomotion? They show flagellar movement. But in this asthenozoospermia, there is no proper motility. Okay, there is no motility in sperm. No motility. And the one condition is orchitis. Or keywords we are using for the testis. Orchitis means inflammation in testes. Okay,
Now next we are going to talk about the conditions of female infertility. The first condition we have endometriosis. Endometriosis means growth of the endometrium tissues other than the uterus. Okay, basically endometrium tissues की जो growth होती है वो uterus के अंदर होती है. Uterus have three layers: exometrium, biometrium and the endometrium. Every month in a female, during the time of menstrual cycle, this endometrium layer got shed off. Okay, after the tissues they did differentiation and they again make a thick layer. But in several cases what happened, this endometrium tissues ये uterus से grow ना होके other side ऊपर uterus के grow कर जाएंगे and यहाँ से grow करके यहाँ fallopian tube and ovaries के ऊपर. इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, एंडोमेट्रियोसिस कंडीशन बोलते हैं. ठीक है, एंडोमेट्रियोसिस कंडीशन में क्या होता है कि एंड नेक्स्ट वी हैव सर्वरल कंडीशन लाइक एन ओव्यूलेशन. ओके, नेक्स्ट कंडीशन वी हैव इन फीमेल एन ओव्यूलेशन, ओलिगो ओव्यूलेशन एंड ऑल्सो पीसीओडी. ओलिगो ओव्यूलेशन मीन्स फ्यू ओव्यूलेशन, मीन्स साइकिल्स ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल इज नॉट कंटिन्यूअस. मेंस्ट्रुअल साइकिल प्रॉपर नहीं है एंड इरेगुलर साइकिल है, जिसकी वजह से टाइम पे ओव्यूलेशन नहीं होता. एंड टाइम पे ओव्यूलेशन नहीं होगा तो ऑब्वियसली दे फेस प्रॉब्लम इन दी कंसीविंग. एन ओव्यूलेशन मीन्स हो सकता है जो एग्स हैं उनकी क्वालिटी डिट्रॉय हो गई है, ख़राब हो गई है, जिसकी वजह से कंसीव करने में इशू आ रहा है क्योंकि ओव्यूलेशन हो ही नहीं रहा है. एन ओव्यूलेशन मीन्स एब्सेंस इन दी ओव्यूलेशन. ओलिगो ओव्यूलेशन मीन्स कभी कभी होता है. ठीक है, पीसीओडी जिसमें जो ओवरी होती है, ओवरी में सिस्ट लाइक स्ट्रक्चर बन जाते हैं, सिस्ट फ्लूइड के होते हैं, गाठे टाइप आप कह सकते हैं, वो बन जाते हैं. एंड ये आजकल बहुत कॉमन है, हर 5 में से 3 लड़कियों को पीसीओडी जैसे इश्यूज होते ही हैं. नेक्स्ट वी हैव हार्मोनल इश्यूज. हो सकता है देर इज इम्प्रॉपर सिक्रीशन ऑफ द गोनाडोट्रोपिन हॉर्मोन्स लाइक द GnRH हॉर्मोन, FSH एंड द LH. ओके, एंड हो सकता है प्रोजेस्ट्रॉन सही से रिलीज नहीं हो रहा है, विच इज एक्चुअली द मेन प्रेगनेंसी हॉर्मोन्स. ओके, हॉर्मोनल डिस्टर्बेंस है, हॉर्मोनल डिस्टर्बेंस की वजह से भी इनफर्टिलिटी के इश्यूज हो सकते हैं. एंड दूसरे मैंने आपको बता ही दी है, ओलिगो ओव्यूलेशन एंड ओव्यूलेशन, ब्लॉक्ड फेलोपियन ट्यूब्स की सिचुएशंस हो सकती है. ब्लॉक्ड फेलोपियन ट्यूब की सिचुएशन उन फीमेल्स में होती है जो फीमेल्स स्मोकिंग करती हैं एंड ड्रिंक करती हैं, जिसकी वजह से सीलिया डैमेज हो जाते हैं. ओके, फेलोपियन ट्यूब्स ब्लॉकेज, ये कंडीशन उन फीमेल्स में देखी जाती हैं जो स्मोकिंग और ड्रिंकिंग करती हैं, जिसकी वजह से सीलिया में मूवमेंट नहीं होती, सीलिया की जो मूवमेंट्स होती है वो ख़राब हो जाती है. अब सीलिया फेलोपियन ट्यूब में प्रेजेंट होते हैं एंड दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दी ओवा, बट व्हेन देयर इज नो प्रॉपर मूवमेंट ऑफ दी ओवा तो हाउ ओवा द इनफर्टिबुलम और द इस्थमस जंक्शन वो कैसे आगे. If by chance fertilization happens, so in this cases there is a chances of ectopic pregnancy. क्योंकि ciliary movements खराब है, uterus में कैसे जाएगा early embryo? तो वहीं पर ही embryo grow कर जाता है, जिसे बोलते हैं ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy means when there is a this is known as the ectopic pregnancy. और हो सकता है कि फीमेल्स में जो फिम्ब्रिए मूवमेंट्स है, फिम्ब्रिए मूवमेंट्स डिस्टर्ब हो, फिम्ब्रिए मूवमेंट्स, फिम्ब्रिए सपोज दिस इज द फेलोपियन ट्यूब. ओके, ही प्रॉपर नहीं है तो हाउ दे पिक अप दी सेकेंडरी ओसाइट. ओके, सो दीज आर द फैक्टर्स विच अफेक्ट.
पेनिट्रेशन हो सकता है, जो मेल गैमेट्स हैं उनका प्रॉपर सिक्रेशन नहीं हो रहा है, दे आर अनेबल टू गो इन टू द फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक बिकॉज ऑफ द इन्फ्लामेशन इन सर्विक्स रीजन, एंड फीमेल्स आर मोर फेसिंग टू डिस्पेल इम्प्लांटेशन फेलियर. ओके, सो दीज आर द रीजन्स ऑफ इनफर्टिलिटी इन फीमेल. ओके, वेन अ कपल फाउंड लाइक दे हैव सम इनफर्टिलिटी इशूज, सो दे गो फॉर द डॉक्टर्स. ओके, नाउ डॉक्टर सजेस्ट द आर्ट टेक्निक, वॉट असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्निक. दीज आर द टेक्निक्स विच करेक्ट्स द इनफर्टिलिटी इशूज. ओके, आर्ट एक ऐसी टेक्निक है जो करेक्ट करती है इनफर्टिलिटी के इश्यूज. इन आर्ट वी हैव टू टाइप्स ऑफ IVF टेक्निक्स, द वन इज इन विट्रो फर्टिलाइजेशन एंड द अनदर इज इन वीवो फर्टिलाइजेशन. वेरियस टेक्निक्स विच आर यूज टू हेल्प इनफर्टाइल कपल टू कंसीव व्हेन नेचुरल कंसेप्शन इज नॉट पॉसिबल, बिकॉज व्हेन दे ट्राइड फॉर द नेचुरल कंसेप्शन इट इज नॉट पॉसिबल बिकॉज माइट बी द प्रॉब्लम्स विच वी ऑलरेडी डिस्कस्ड प्रीवियसली to conceive, that's why they go for the this technique. Okay, now the arts we have two type, the one is your IVF and the second is IVF. okay, lag same rahe hai, but both having different meanings. The first is your in vitro fertilization, the second we have in vivo fertilization. इन विट्रो, विट्रस वर्ड ऑलवेज एसोसिएट विद दी ग्लास. ओके, मीन्स यहाँ पर हम कोई पेट्री डिश लेंगे, उसके अंदर हम फर्टिलाइजेशन कराएंगे. फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस आउटसाइड ऑफ दी बॉडी, फर्टिलाइजेशन टेक्स प्लेस आउटसाइड ऑफ दी बॉडी. नेक्स्ट इज इन वीवो फर्टिलाइजेशन, fertilization takes place inside of the body. First we are going to talk about the IVF techniques and the procedures, and then we discuss IVF, which fertilization. Okay, in vitro fertilization, this is also known as the test tube baby programs. This is also known as the test tube baby program. Okay, बहुत से लोगों का myth होता है कि baby grows in a test tube. No, early stages of embryo they grow just only in your test tube. After that we transfer the zygote or the embryo inside the female uterus, because abhi bhi hamare paas itni technology nahi hai ki hum artificial uterus grow kar sake. theek hai, so impede karna hai zygote or early embryo ko, so we require what, we require a uterus, because this early embryo or zygote they impeded into the female endometrium. okay, so in this we have two technique. The one is ICSI, which is intracytoplasmic sperm injection. Okay, and the next we have GIFT, which is your zygote intrafallopian transfer, and next we have IUT, which is your intrauterine transfer. Okay, one by one we will going to discuss about this. Okay. Next, what are the procedures or the steps that is involved for the IVF procedure? So the first of all, when a couple is unable to conceive a baby naturally from the natural process, then they go for the consultation. Okay, after a proper consultation, doctor
according to their history, doctor requires some test. Doctor prescribes some test. Sorry, not require. Doctor prescribes some test. Okay. Proper consultation हुआ. After a proper consultation on the basis of their history, gyno prefers the some basic ultrasounds like transvaginal ultrasound to check the female uterus whether she is able to conceive a baby or not. Okay, and prescribe a test for a semen analysis. सीमेन एनालिसिस में देखे वेदर अ मेल इज सफर फ्रॉम दी ओलिगोस्पर्मिया स्थिनोजोस्पर्मिया लाइक कंडीशन और नॉट. ओके, सिमिलरली हार्मोनल टेस्ट होगा टू चेक देयर हार्मोन लेवल्स, इज देयर एनी इम्बैलेंस और नॉट. ओके, सो ये सब प्रॉपर बेस ब्लड वर्क एंड अल्ट्रासाउंड होगा. ओके, आफ्टर इफ दे डायग्नोस इज देयर एनी कंडीशन, सो दे गो फॉर दी IVF प्रोसीजर. इन दी IVF first what happens, they start the ovarian stimulation. ovarian stimulation में क्या होता है, female की ovary को hyper stimulate किया जाता है to produce the more ova. why? because in natural cycle only one ova is releases, but for the procedure of IVF it requires a lots of time and patience. बहुत खर्च होते हैं. ठीक है, तो अगर आप एक ही साइकिल को फॉलो करोगे, एक ही ओवर है वो ओवर फर्टिलाइज ना करे, सो प्रॉपर IVF का प्रोसीजर तो फिनिश, खत्म हो गया, बर्बाद हो गया. तो इसलिए क्या करते हैं, एक ही बार में फीमेल की ओवर लेट किया जाता है, उसकी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है उसे फॉलोअप किया जाता है, नेचुरल साइकिल को स्टॉप किया जाता है. आफ्टर स्टॉपिंग इन द नेचुरल साइकिल द गाइनो स्टार्ट्स द आर्टिफिशियल साइकिल. ओके, हाइपर स्टिमुलेट करती है बाय गिविंग द इंजेक्शंस लाइक FSH एंड दी LH. ओके, ये जाते हैं गोनाडोट्रोपिन हॉर्मोन्स, ये जाते हैं आर्टिफिशियली एंड हाइपर स्टिमुलेट करेंगे यहाँ पर ओवरीज को टू प्रोड्यूस दी मोर ओवा. तो बॉडी से बाहर करानी है. सो फॉर द रिट्रीवल ऑफ ओवा हम एक ट्रिगर शॉट देते हैं TCG का. ठीक है, ये क्या है, दिस इज द ट्रिगर शॉट. एंड ये ट्रिगर शॉट किया कब दिया जा रहा है, दिस ट्रिगर शॉट गिवन बिफोर द 36 आवर्स ऑफ एग रिट्रीवल. ये क्या होता है, दिस इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द मैच्योरेशन ऑफ सेकेंडरी ओसाइट, क्योंकि हमें फर्टिलाइजेशन तो बाहर ही कराना है, तो मैच्योरेशन के लिए हमें ट्रिगर शॉट देना पड़ेगा 36 आवर्स पहले, जो हमने किसका दिया, HCG का. अब जब हम एग रिट्रीवल करते हैं, इट इज अ पेनफुल प्रोसीजर, सो फीमेल्स को एक शॉर्ट एनेस्थीसिया दिया जाता है एंड विद द हेल्प ऑफ अ सक्शन, दिस सक्शन एंटर्स थ्रू द रूट ऑफ विजाइनल रूट एंड द फीमेल गाइनो दे सक द ओवा फ्रॉम द ओवरी. ओके, शॉर्ट एनेस्थीसिया दिया ताकि पेन ना हो फीमेल को, और सक्शन के थ्रू से एक नीडल होती है, नीडल पिक करती है ओवरी से ओवा को एंड सक्शन होता है पीछे अटैच, उससे वो कलेक्ट कर लेते हैं. आफ्टर दैट जब ये फीमेल्स में से एग रिट्रीव किए जाते हैं, उससे दो घंटे पहले मेल का सैंपल कलेक्ट किया जाता है. मेल में सैंपल कलेक्ट करना ईजी होता है, विद द हेल्प ऑफ द मास्टरबेशन मेल गिव द सैंपल्स ऑफ देयर सीमेन. ओके, अब मेल ने अपना सैंपल दे दिया, दो घंटे पहले दिया जाता है, फिर मेल के जो सैंपल्स होते हैं उसकी प्रॉपर वॉशिंग होती है टू कलेक्ट द हेल्थियर स्पर्म. अब मेल के सैंपल्स को कलेक्ट किया, उनकी प्रॉपर वॉशिंग हुई, उसका हम कैपेसिटेशन करा देते हैं, क्योंकि कैपेसिटेशन कराना ज़रूरी है बिफोर दी फर्टिलाइजेशन. अब हमने ओवा भी कलेक्ट कर लिया, नाउ वी ऑल्सो कलेक्ट दी मेल स्पर्म. ओके, वंस वी कलेक्ट दी बोथ, देन वी क्या हम क्या करेंगे, फर्टिलाइजेशन कराएंगे अपनी पेट्री डिश में आर्टिफिशियली. ठीक है, अब हम यहाँ पर वन सेल स्टेज बनेगी हमारी, टू सेल स्टेज बनेगी. फर्स्ट डे पे हमारी वन सेल स्टेज बनेगी, सेकंड डे पे हमारी टू सेल स्टेज बनेगी. यस, ऐसे ऐसे हमारी स्टेज बनती रहेगी. फर्स्ट सेल टू सेल स्टेज बनेगी हमारी, फोर सेल स्टेज बनेगी एंड एट सेल स्टेज बनेगी. डे फर्स्ट पे हमारी टू सेल स्टेज बनी, डे सेकंड पे हमारी फोर सेल स्टेज बनी एंड डे थर्ड पे हमारी एट सेल स्टेज बनी. ओके, आई एम राइटिंग इट हेयर. डे फर्स्ट पे हमारी टू सेल स्टेज, डे सेकेंड पे हमारी फोर सेल स्टेज, डे थर्ड पे हमारी एट सेल स्टेज बनी. ओके, एंड डे फोर्थ पे हमारी 200 to 300 सेल स्टेज बनती है, बिकॉज क्लीवेज डिवीजन इज गोइंग ऑन. आफ्टर दैट जब हमारी अगर जाइगोट ट्रांसफर करना है, सो वी आर यूजिंग द टेक्निक ZIFT. कौन सी टेक्निक यूज करेंगे हम, ZIFT, जाइगोट इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर. ओके,
जाइगोट इंट्राफेलोपियन ट्रांसफर आप कब कर रहे हो? 8 सेल स्टेज पे आप कर देते हो। अगर आप 8 सेल से ज़्यादा की क्लीवेज डिवीज़न को ट्रांसफ़र कर रहे हैं, सो फॉर दैट हम कहाँ करेंगे? हम फेलोपियन ट्यूब में नहीं करेंगे, फिर हम कहाँ ट्रांसफ़र करेंगे? यूट्रस में। एंड दिस टेक्निक इज नोन एज दी IUT, इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफ़र, जहाँ हम यूट्रस के अंदर डायरेक्ट ट्रांसफ़र करते हैं। तो ये होता है एक प्रॉपर IVF का प्रोसीजर। पहले डॉक्टर से कंसल्ट किया, आफ्टर दैट उनके अल्ट्रासाउंड और ब्लड बेस्ड वर्क का प्रॉपर एनालिसिस हुआ। ऑन द बेसिस ऑफ दैट, इफ डॉक्टर फाउंड दैट दे रिक्वायर फॉर द प्रोसीजर फॉर द IVF, फिर वो IVF का प्रोसीजर उनमें कंटिन्यू करेंगे। IVF के प्रोसीजर के लिए फीमेल में नेचुरल साइकिल को स्टॉप करेंगे, उसके बाद आर्टिफिशियल साइकिल स्टार्ट करेंगे टू हाइपर स्टिमुलेट द ओवरी सो दैट दे प्रोड्यूस द मैक्सिमम ओवा। ओके, फिर उस एग्स को कलेक्ट करेंगे। एग्स को कलेक्ट करने से पहले एक ट्रिगर शॉट दिया जाता है एग को मैच्योर करने के लिए, वो ट्रिगर शॉट आपका SCG का होता है। एग रिट्रीवल इज अ पेनफुल प्रोसीजर इन फीमेल, दैट्स व्हाई दिस प्रोसीजर इज डन अंडर द शॉर्ट एनेस्थीसिया। ओके, आफ्टर दैट मेल का सीमेन कलेक्ट किया जाता है बिफोर 2 आवर्स ऑफ फीमेल एग रिट्रीवल। ओके, फिर मेल का सैंपल कलेक्ट किया गया एंड फीमेल का, फिर उसके बाद हम क्या करेंगे? हम इसको फर्टिलाइजेशन करेंगे, ठीक है। एंड इसका जो फर्टिलाइजेशन होता है, हम इसमें रेशियो रखते हैं 75,000:1। ओके, 75,000:1 का होता है। 18 आवर्स तक हम इसे इनक्यूबेट करके रखते हैं। आफ्टर दैट फर्टिलाइजेशन होगा, उसके बाद ये डिफरेंट क्लीवेज डिवीजन गोइंग होंगे। डे फर्स्ट पे आपकी 2 सेल स्टेज, डे सेकंड पे आपकी 4, डे थर्ड पे आपकी 8, डे फोर्थ और फिफ्थ पे आपकी 200-500 सेल स्टेज बनती है। अगर आप 8 सेल स्टेज को फीमेल के अंदर ट्रांसफर कर रहे हैं, तो वेयर यू आर ट्रांसफरिंग इट? यू आर ट्रांसफरिंग इनसाइड इट फेलोपियन ट्यूब, एंड दिस टेक्निक इज नोन एज दी ZIFT, ZIGOT इंट्रा फेलोपियन ट्रांसफर। अगर आप 8 सेल से ज़्यादा स्टेज को ट्रांसफर करो, लाइक 16 सेल स्टेज आप ट्रांसफर कर रहे हो, तो देन वी रिक्वायर द यूट्रस। हम यूट्रस में डायरेक्ट ट्रांसफर कर देते हैं, डिपेंड ऑन दी फीमेल कंडीशन। ओके, इसको क्या बोलते हैं, इस टेक्निक को? इंट्रा यूट्राइन ट्रांसफर। ओके, सो ये होता है हमारा IVF का प्रोसीजर। नाउ यू कैन सी हेयर दी फीमेल एग रिट्रीवल। ओके, फीमेल का एग रिट्रीवल कैसे किया जाता है? एक सक नीडल दिया, नीडल से पिक करेंगे, या कलेक्शन, द कलेक्शन ऑफ मेल गैमेट इज क्वाइट ईजी। एक कॉन्डम्स होते हैं, कॉन्डम्स दिए जाते हैं मेल्स को स्पर्म कलेक्ट करने के लिए। ये कॉन्डम नॉर्मल कॉन्डम्स से डिफरेंट होते हैं, बिकॉज इन नॉर्मल कॉन्डम्स देयर इज अ प्रेजेंस ऑफ द स्पर्मिसिडल जेलीज विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर किलिंग ऑफ द स्पर्म्स, एंड दिस जेली इज एबसेंट इन दिस कलेक्शन ऑफ दिस कॉन्डम। ओके, एंड नेक्स्ट, अगर कोई ब्लॉकेज है मेल्स के अंदर उनकी एपिडिडमिस में या वास डिफरेंस में, सो देन सर्जरीज भी परफॉर्म की जाती है, एंड उन दो सर्जरी एंड द नेम ऑफ द सर्जरीज TSE एंड दी MESA। ओके, TSE अमाउंट बहुत कम है, सो वॉट डॉक्टर्स डू, दे गो फॉर दी माइक्रो सर्जरी, एंड इन दिस माइक्रो सर्जरी दे परफॉर्म्स दी 2 सर्जरी, द वन इज TSE एंड द सेकेंड वन इज MESA। TSE मीन्स टेस्टिस में से डायरेक्ट स्पर्म का एक्सट्रैक्शन कर लेते हैं, टेस्टिकुलर स्पर्म एक्सट्रैक्शन। दे मेक अ कट वेरी माइन्यूट इन दी टेस्ट, they collect the sperm, and if there is blockage in any duct, so then they go for the MESA, micro epididymis sperm aspiration। okay, micro surgical procedure it is। yahan par epididymis mein se sperm ko, this is the micro surgical epididymis sperm aspiration। okay, agar if there is any blockage in the duct, then they go for sperm sample is low, then they collect directly sperm from the testes, and this technique is known as testicular sperm now next to freezing gametes। okay, nowadays what happens are, now we also preserve the gametes with the help of the cryopreservation। okay, is a particular technique in which we preserve the gamete under the -196°C temperature। okay, we freeze
थेरेपी चल रहा है, तो ड्यूरिंग द टाइम ऑफ रेडियोथेरेपी बिकॉज ऑफ द रेडिएशंस स्पर्म काउंट गेटिंग लो. ओके, जो ये टर्मिनल एपिथेलियम सेल्स होते हैं इनकी क्या हो जाती है, ये भी डिस्ट्रॉय हो जाते हैं. तो वो लोग पहले ही अपने स्पर्म को प्रिजर्व करा सकते हैं, सो इन फ्यूचर दे आर केपेबल टू कंसीव अ बेबी. ओके, विद द हेल्प ऑफ द IVF टेक्निक्स इफ दे प्रिजर्व देयर ओन गैमेट, सो दे डू नॉट नीड टू फाइंड अ डोनर. ओके, अगर उनके खुद के सैंपल्स होंगे तो वो अपने सैंपल से ही अपना बेबी अडॉप्ट कर सकते हैं. इफ द कुछ कपल्स में अगर सैंपल्स में प्रॉब्लम होती है, अगर फीमेल्स में प्रॉपर एग नहीं होता एंड इनोव्यूलेशन होता है या एग्स की क्वालिटी बहुत ख़राब होती है, मेल्स के स्पर्म में अगर स्थिनोजोस्पर्मिया लाइक कंडीशन है या टेरेटोजोस्पर्मिया लाइक कंडीशन है, देन डॉक्टर सजेस्ट फॉर द डोनर. ओके, डोनर्स भी होते हैं, ये एसोसिएट होते हैं IVF बैंक्स के साथ, ये यहाँ पर अपने स्पर्म्स और एग्स को डोनेट करते हैं. ओके, द मेल एंड द फीमेल वन. नेक्स्ट वी हैव IVF. IVF इज योर इन वीवो फर्टिलाइजेशन मीन्स फर्टिलाइजेशन टेक प्लेस आउटसाइड ऑफ द बॉडी. सो वी हैव टू टाइप, इन दिस वी हैव टू टेक्निक्स, द वन इज मेल गैमेट ट्रांसफर एंड द सेकेंड वी हैव female gamete transfer. Okay, in male gamete transfer done by the two techniques, the one is your AI. okay, the one is your AI and the next is your IUI. okay, next is your IUI. and in the female gamete transfer we have a technique which is the GIFT. Okay, this is not gift, it is gift. AI means artificial insemination. It is artificial insemination. IUI means intrauterine insemination. GIFT means gamete intra-fallopian transfer. Okay, now अब अगर if there is problem in male gametes, okay, male gametes में अगर problem है oligospermia like or asthenospermia like condition they have, or they have a asthenospermia like condition means no motility and few sperm counts, so what doctor suggest for the AI or the IUI? Artificial insemination means they deposit the male sperm into the vagina. Okay, if there is severe type of oligospermia or asthenospermia like condition, so they directly deposit the male sperm into the uterus and this condition is known as the IUI. This is the difference between in AI and the IUI. In both condition, male gamete is transferred into the female reproductive tract, but where in one technique male gamete deposited into the vagina and in another technique male gamete deposited into the female uterus. Okay, next is gamete intrafallopian transfer condition. This is the female gamete transfer technology. When a female have unhealthy ova and she is unable to conceive a baby because there is a problem in their egg because of any reason, so doctor suggest for the donor. So from the donor she takes the ova. Okay, and this technique is known as the GIFT because she is taking gift from the another lady na, that's why the GIFT, gamete intrafallopian transfer. The one we have ICSI. Yes, the next one we have ICSI, which comes under the in vitro fertilization, and this is known as the intracytoplasmic sperm injection. So in this condition what happens, this condition happens in the teratozoospermia like condition when the morphology of sperm is incorrect. सो यहाँ पर क्या किया जाता है, एक माइक्रो नीडल ली जाती है. सपोज दिस इज द माइक्रो नीडल, इन दिस माइक्रो नीडल
माइक्रो निडल के अंदर मेल स्पर्म को रखा जाता है. सपोज दिस इज द मेल स्पर्म, इस मेल स्पर्म को रखा जाएगा एंड सपोज दिस इज द फीमेल ओवम एंड दिस इज द साइटोप्लाज्म ऑफ अ फीमेल ओवम. सो विद द हेल्प ऑफ द माइक्रो निडल दिस इंजेक्शन is directly embedded into the female ova. Okay, micro needle के अंदर sperm को रखा जाता है because morphology is incorrect. Okay, so यहाँ पर वो naturally fertilize नहीं कर सकता, इसलिए हम इसे artificially penetrate कराते हैं female के cytoplasm के अंदर. Okay, so micro needle को क्या करेंगे, इसके अंदर insert करेंगे and यहाँ से inject करेंगे इस sperm को female के cytoplasm के अंदर. Okay, female के किस cytoplasm में, ova के अंदर. क्योंकि यहाँ पर नेचुरली फर्टिलाइजेशन इज नॉट हैपन, माइट बी देयर इज इनकरेक्ट मॉर्फोलॉजी ऑफ अ स्पर्म और दी स्थिनोस्पर्मिया लाइक कंडीशन. तो इसलिए यहाँ पर विद द हेल्प ऑफ द माइक्रो नीडल हम डायरेक्टली माइक्रो नीडल को इंजेक्ट करते हैं फीमेल के ओवा में, कहाँ पर, साइटोप्लाज्म के अंदर. ओके, सो दिस कंडीशन इज नोन एज द इक्सी, जब लो स्पर्म काउंट होगा और या टेरोटोजोस्पर्मिया लाइक कंडीशन होगी. So the sperm is directly injected into the cytoplasm of ovum. Okay, the sperm is directly injected female where inside with the help needle. And when a male have a low sperm count, okay, in this condition this technique is performed. The next we have the first test tube baby in the world. The first test tube baby is Louis Joy Brown. The first test tube baby was Louis Joy Brown, was born on July 25, 1978, where in England. Okay, Dr. Patrick Steptoe and Dr. Robert Edward pioneered this technique, and also Dr. Robert Edward got Nobel Prize for this technique. Okay, the name was a baby was Louis Joy Brown. Okay, and this technique was performed in England and got Dr. Robert Edwards also got Nobel Prize for this technique in which year, in 2010. Okay, the next India first test tube baby born on August 6, 1986 at KEM Hospital in Mumbai, and her name is Kumari Harsha. The credit for India's first test tube baby goes to the Dr. Indira Hinduja. She is one of the famous gynecologists in India. Okay, very well known gynecologist she is. Next, according to some, okay, बहुत ही कॉन्ट्रोवर्सी रही, कुछ के अकॉर्डिंग इन वर्ल्ड का जो सेकेंड IVF बेबी था एंड इंडियाज का फर्स्ट वॉज बॉर्न बाय दी डॉक्टर सुभाष मुखोपाध्याय. ओके, एंड द नेम ऑफ बेबी इज दुर्गा, बट नाउ हर नेम इज कनुप्रिया अग्रवाल. ओके, सम पर्सन ब्लेम्स दैट दी इंडियाज और एशियाज फर्स्ट एंड वर्ल्ड ओनली सेकेंड टेस्ट ट्यूब बेबी वॉज बोर्न इन कोलकाता ऑन 3rd October 1978. बट इसके पीछे बहुत कॉन्ट्रोवर्सी रही, कुछ के अकॉर्डिंग जो डॉक्टर सुभाष चंद्र मुखोपाध्याय थे वो एक गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में काम करते थे, तो कुछ के अकॉर्डिंग कुछ का कहना था कि जब ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल में वर्क करते हैं तो इनके पास इतनी टेक्नोलॉजीज कहाँ से आई, इन्होंने कैसे बेबी को ऐसे इतनी टेक्नोलॉजी के साथ प्रोड्यूस किया. तो ये बहुत कॉन्ट्रोवर्सी रही, लोगों ने इन्हें क्रेडिट देने की जगह इन्हें डिफेम करना स्टार्ट कर दिया, इनकी लोगों ने इनकी फैमिली को भी बहुत टॉर्चर करा एंड मूवी है, इनकी पूरी बायोग्राफी भी है गूगल के ऊपर, द पूर डिटेल यू रीड ऑन दी गूगल. ओके, एंड इन पर मूवी भी बनी थी. सो दैट्स इट फॉर द टुडे, एंड इन नेक्स्ट वीडियो वी विल गोइंग टू डिस्कस सम न्यू टॉपिक. थैंक यू सो मच, बाय, टेक केयर.